Hello children, how are you all? I hope you all are well and healthy. So today we are going to start our first chapter and title of this chapter is A Sunflower Called Goldie. This chapter is from your English reader book. So let's get started. Before reading this story, I want to tell you one thing. Watching a plant grow from a tiny seed is a magical experience. Read this story to find out what happens after Maria plants two seeds into a pot of soil. किसी भी सीड से जब प्लांट बनता है तो वो देखना एक बिल्कुल मैजिक जैसा होता है। आपने कभी ऐसे देखा है कि आपने सीड पॉट में डाला और फिर उसमें से प्लांट बना? मारिया एक गर्ल है, उसने भी ऐसे ही किया। उसने टू सीड्स को प्लांट किया, कहाँ पर? इनटू अ पॉट ऑफ सॉइल। उसके बाद क्या हुआ? That I will tell you in this story. First I will read and then I will explain. Children, you also have to read this story. आपको भी ये story read करनी है, okay? So I am going to start. Maria was excited. She had just planted two sunflower seeds into a pot of damp soil. Her mother put the pot on the balcony, where there was plenty of sunshine. When will my seeds grow? Maria asked excitedly. Maria was excited, बहुत excited थी। क्यों? क्योंकि उसने two sunflower seeds को plant किया था। कहाँ पर plant किया था? Into a pot of damp soil. एक soil के pot में उसने two seeds डाले, किसके? Sunflower के। Then her mother put the pot on the balcony where there was plenty of sunshine. Mother ने उस pot को कहाँ पर रख दिया? Balcony में। वहाँ पर क्या था? Sunlight. See children, किसी भी plant को grow करने के लिए क्या चाहिए? Air, water and sunlight. A plant needs air, water and sunlight to grow. तो उसकी मदर ने बालकनी में वो पॉट को रख दिया, वहाँ पर उसको सनलाइट भी मिलेगी और एयर भी मिलेगी। When will my seeds grow? Maria asked excitedly. मारिया ने पूछा, मेरे सीड्स कब ग्रो करेंगे? Then what mama said? Mama laughed. If you water them regularly, your seeds will sprout soon. मामा ने हंसते हुए बोला, If you water them regularly, अगर आप उसमें regular water डालोगे, then your seeds will sprout soon. Sprout का मतलब start to grow. अगर आप उसमें regular water डालोगे, तो आपके seeds जल्दी से grow होना start हो जाएंगे. Air और sunlight balcony में मिल रही थी, और water कौन देगा? Maria. Now, After watering the seeds for a week, Maria saw that a tiny shoot had popped out of the soil. My seed is growing, Maria cried. After watering the seeds for a week, 1 week तक Maria ने उसमें पानी डाला. फिर Maria ने एक दिन देखा कि उसमें से एक tiny shoot बाहर आ रहा है. Okay, tiny shoot मतलब एक छोटा सा branch. Popped means meaning of popped is come out. So एक छोटा सा shoot उसमें से बाहर आ रहा था। कहाँ से? Out of the soil. Soil में से बाहर निकल रहा था। My seed is growing, Maria cried. Maria ने बोला, मेरा seed तो grow कर रहा है। Then the little shoot soon grew taller. A pair of tiny green leaves appeared on its stem. As days passed, the small plant buzzed in the warm rays of the sun. Its leaves grew bigger. What happened? थोड़े दिनों में वो जो tiny shoot था वो tall हो गया और बड़ा हो गया,
और उसमें से टाइनी ग्रीन लीव्स अपीयर्ड ऑन इट्स स्टेम, जो स्टेम होते हैं ना उसमें से कुछ लीव्स भी निकलने लगी, और वो लीव्स कौन से कलर की थी? ग्रीन कलर की। कुछ दिनों बाद क्या हुआ कि वो जो छोटा सा सीड था वो एक छोटा सा प्लांट बन गया था, क्योंकि उसको सन रेज भी मिल रही थी, उसको वाटर भी मिल रहा था और उसको एयर भी मिल रही थी, तो वो उसकी लीव्स भी बड़ी हो गई और उसकी ब्रांच भी बड़ी हो गई और वो छोटा सा सीड एक स्मॉल प्लांट बन गया। नाउ लुक हाउ योर प्लांट रीचेस फॉर द रेज ऑफ द सन, मामा सेड। सनफ्लावर्स लव सनलाइट, इट हेल्प्स देम टू ग्रो स्ट्रॉन्ग एंड टॉल। मामा ने बोला कि देखो आपका प्लांट कितनी जल्दी बड़ा हो रहा है, बिल्कुल सन की रेज के पास ही पहुंच जाएगा। सनफ्लावर ऐसे क्यों करता है? बिकॉज सनफ्लावर्स लव सनलाइट, सनफ्लावर्स को सनलाइट बहुत अच्छी लगती है। और सनलाइट क्या करती है? सनलाइट सनफ्लावर के प्लांट को स्ट्रॉन्ग और टॉल बनाने में हेल्प करती है और ग्रो करने में हेल्प करती है। अ फ्यू डेज लेटर अ स्मॉल ग्रीन बड अपीयर्ड एट द टॉप ऑफ द स्टेम प्लांट, इट वॉज टाइटली क्लोज्ड, देर इज अ ब्यूटिफुल फ्लावर इन साइड दैट बड, हर मदर सेड, वी मस्ट वेट टिल इट ब्लूम्स। फिर थोड़े दिनों बाद क्या हुआ, उसमें से जो स्टेम था उसके टॉप पर एक छोटा सा ग्रीन बड अपीयर हुआ। बड का मतलब एक स्मॉल सा फ्लावर का सबसे स्मॉल साइज, उसको कहते हैं बड, कली, और वो एकदम बंद था, टाइटली क्लोज्ड, इट वॉज टाइटली क्लोज्ड, एकदम से बंद था। देन मामा सेड कि देर इज़ अ ब्यूटिफुल फ्लावर इन साइड दैट बड, मामा ने बोला बड के अंदर एक ब्यूटिफुल फ्लावर है, तो हमको जब तक ये पूरा खिल नहीं जाएगा तब तक के लिए वेट करना चाहिए। मारिया वॉज थ्रिल्ड वेन द बड बिगेन टू ओपन स्लोली। अभी आपने कभी देखा है बच्चों कि एक बड होती है, छोटा सा क्लोज्ड फ्लावर होता है, फिर धीरे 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 वो ओपन होना स्टार्ट हो जाता है, देन इट बिकम्स अ फ्लावर। सेम वे मारिया वॉज थ्रिल्ड वेन द बड बिगिन टू ओपन स्लोली, वो बड स्लोली ओपन होना स्टार्ट हो गया तो मारिया बहुत खुश हो गई। वन मॉर्निंग मारिया क्लैप्ड एंड शाउटेड इन जॉय, अ ब्यूटिफुल सनफ्लावर विद ब्राइट येलो पेटल्स हैज ब्लूम्ड ऑन हर प्लांट। वन मॉर्निंग, एक दिन मॉर्निंग में मारिया बहुत खुश हो गई और क्लैप करने लगी, एंड शी शाउटेड इन जॉय, एकदम खुशी में वो चिल्लाने लगी, अ ब्यूटिफुल सनफ्लावर विद ब्राइट येलो पेटल्स हैज ब्लूम्ड ऑन हर प्लांट। वो इतना खुश क्यों हो रही थी? क्योंकि एक बहुत ब्यूटिफुल सनफ्लावर, और बिल्कुल उसकी सनफ्लावर कौन से कलर का होता है? येलो कलर का, तो उसके सनफ्लावर की जो पेटल्स थी, पेटल्स क्या होता है, फूल की पत्तियां जिसको कहते हैं, फूल की जो पत्तियां होती हैं वो पेटल्स होते हैं, तो वो फूल की जो पेटल्स थी वो ब्राइट येलो कलर की थी और सनफ्लावर वॉज वेरी ब्यूटिफुल। और ये सब कहाँ पर था? उसके प्लांट में। उसने देखा कि मेरे प्लांट में जो बड है वो एक ब्यूटिफुल सनफ्लावर बन गया है विद ब्राइट येलो पेटल्स। माय फ्लावर हैज सच अ चीयरफुल फेस, आई विल नेम इट गोल्डी बिकॉज इट इज गोल्ड लाइक द सन, मारिया सेड। अब मारिया ने देखा इतना ब्यूटिफुल फ्लावर है तो मुझे इसका कुछ नाम भी देना चाहिए, तो व्हाट मारिया थॉट, आई विल नेम इट गोल्डी, मारिया ने सोचा कि मैं इसका नाम गोल्डी दूंगी। व्हाई गोल्डी? बिकॉज इट इज गोल्ड लाइक द सन, मारिया ने बोला ये बिल्कुल सन की तरह गोल्ड है, सो आई विल नेम इट गोल्डी। चिल्ड्रन दिस इज द स्टोरी, यू हैव टू रीड दिस स्टोरी सो मेनी टाइम्स, आप इसको बार बार रीड करें, देन यू विल इम्प्रूव योर रीडिंग स्पीड। और ये स्टोरी को इंजॉय करें, आप भी घर में एक सीड को प्लांट करें और आप देखें कि फिर क्या होता है, वो स्मॉल सीड विल बिकम अ ब्यूटिफुल प्लांट। थैंक यू।
थैंक यू।